डॉक्टर आतिफ, आज फिर आप हमें हार्ट मर्मर पढ़ा रहे हैं। जी, हार्ट मर्मर। जो हार्ट मर्मर है, इसको याद करने का आसान तरीका ये है कि आप सिस्टोलिक, ठीक है, सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक मर्मर याद रखें। डायसिस्टोलिक में आपने दो मर्मर याद रखने हैं, एक है आपका एओर्टिक रीगर्ज और दूसरा आपका माइट्रल स्टेनोसिस। ठीक है, ये आपके दो मर्मर हैं जो कि डायसिस्टोलिक मर्मर हैं। और जब भी डायसिस्टोलिक वर्ड आए तो आपने इनका सोचना है, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम करते हैं माइट्रल स्टेनोसिस। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि जो आपके अस्कुलेटरी एरियाज होते हैं वो कौन से होते हैं। ये आपका राइट और ये आपका लेफ्ट है। ये आपका एओर्टिक एरिया है जो कि राइट साइड पे है। ये आपका और ये सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे है। ठीक है, ये जो लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है यहाँ पल्मोनिक एरिया होता है आपका। और जो ये लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर है यहाँ आपका अल्प्स पॉइंट यानी कि आपका एओर्टी रीगर्ज और ट्राइकस्पिड एरिया से इधर होता है जहाँ आप ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन का मर्मर आता है। और ये जो आपकी मिड क्रेनिकुलर लाइन है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, यहाँ आपको जो है ये आपका माइट्रल एरिया है। ठीक है, तो जो आपका माइट्रल स्टेनोसिस का मर्मर है जो कि डायसिस्टोलिक मर्मर है, ये आपको माइट्रल एरिया पे सुनाई देता है। हिस्ट्री ये होती है कि आमतौर पे उसको क्रोनिक रोमैटिक फीवर की हिस्ट्री होती है। और वो जो फीमेल को पहले मर्मर नहीं आता, लेकिन जब वो प्रेग्नेंट होती है तो उसको मर्मर आना स्टार्ट हो जाता है। और ये मर्मर होता है ओपनिंग स्नैप के साथ रंबलिंग मर्मर आता है, ओपनिंग स्नैप विद रंबलिंग मर्मर। तो ये आपको माइट्रल एरिया पे डायसिस्टोलिक मर्मर सुनाई देता है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था दूसरा जो डायसिस्टोलिक मर्मर है वो एओर्टिक रीगर्ज का है। एओर्टिक रीगर्ज का मर्मर आपको जो लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर है वहां सुनाई देता है। और ये लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे अब्स पॉइंट होता है, वहां आपको सुनाई देता है स्कल्टेशन पे। इसकी हिस्ट्री होती है एओर्टिक डायसेक्शन की हिस्ट्री हो सकती है, या फिर आपको एओर्टिक रूट डायलेटेशन हो सकती है। और इसमें आपका जो पल्स प्रेशर है वो इंक्रीज होता है और वाटर हैमर पल्स आती है। एक सडनली आपकी जो पल्स है वो कोलैप्स करती है। और इसमें हेड बॉम्बिंग होती है। हेड बॉम्बिंग होती है कि हर हार्ट बीट के साथ हार्ट बॉम्बिंग होती है। हेड बॉम्बिंग ये होता है कि आपकी हर हार्ट बीट के साथ आपके जो हेड की मूवमेंट होती है। तो ये दो डायसिस्टोलिक मर्मर है। इसके अलावा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो एओर्टिक रिगर्ज के मर्मर में आपकी पल्स प्रेशर इंक्रीज होता है, वाटर हैमर पल्स होती है, हेड बॉम्बिंग होती है। इसके बाद ये जो एक कंटिन्यूअस मशीन लाइक मर्मर है जो कि आपका सिस्टोल और डायसिस्टोल में कंटिन्यूअस आता रहता है, उसे कहते हैं कंटिन्यूअस मशीन लाइक मर्मर। वो है आपका पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस का। वो कौन सा है? पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस का। वो कहाँ सुनाई देता है? वो आपको सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे लेफ्ट साइड पे सुनाई देता है। और वहां हिस्ट्री होती है आमतौर पे बच्चे को रुबेला इंफेक्शन की हिस्ट्री होती है। और ये कंटिन्यूअस मशीन लाइक मर्मर होता है जो आता रहता है सिस्टोल और डायसिस्टोल में। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट मर्मर है वो आपने याद करना है, वो आपका एओर्टिक स्टेनोसिस है। ये एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर आपको राइट साइड पे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे एओर्टिक एरिया पे सुनाई देता है। और इसमें हिस्ट्री होती है कि ओल्ड पर्सन होता है, ठीक है, और उसको मर्मर आता है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे, वो रेडिएट करता है टुवर्ड नेक। इसके बाद है आपका जो है लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे जो सिस्टोलिक मर्मर ट्राइकस्पिड एरिया पे आता है, थर्ड और फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे। वो है आपका ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन का मर्मर। और ये हॉलो सिस्टोलिक मर्मर होता है। हॉलो सिस्टोलिक मर्मर का मतलब ये होता है कि आपका सिस्टोल के दरमियान जो साउंड होती है वो एक जैसी रहती है। और ये जो मर्मर है आमतौर पर हिस्ट्री होती है आईवी ड्रग अब्यूजर की। आईवी ड्रग अब्यूजर पर्सन वो और उसको लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे मर्मर आ रहा हो तो आपने ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन का मर्मर डायग्नोसिस बनाना है। इसके बाद है आपका ये जो आपका माइट्रल एरिया, ये आपका मिड क्लेविकुलर लाइन फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है, यहाँ मर्मर आता है। और अगर माइट्रल एरिया पे मर्मर आ रहा हो और वो रेडिएट कर रहा हो एक्सिला की तरफ, तो ये माइट्रल रीगर्ज का मर्मर है। और इसमें हिस्ट्री होती है एक्यूट रोमैटिक फीवर की। तो ये मर्मर बहुत आसान है, बस इतना याद रखें। डायसिस्टोलिक मर्मर दो तरह के हैं। एक है माइट्रल स्टेनोसिस, फीमेल प्रेगनेंसी में उसको मर्मर आ रहा है ओपनिंग स्नैप के साथ और वो माइट्रल एरिया पे आ रहा है, तो ये माइट्रल स्टेनोसिस है। और लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे मर्मर आ रहा है, डायसिस्टोलिक मर्मर है। और ये मर्मर में
पल्स प्रेशर इंक्रीज किया हुआ है, वाटर हैमर पल्स है और हेड बॉम्बिंग है, तो ये आपका एओर्टिक रीगर्ज का मर्मर है। अगर एक पर्सन ओल्ड है और उसको राइट साइड पे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे मर्मर आ रहा है और वो रेडिएट कर रहा है टुवर्ड नेक, तो ये आपका एओर्टिक स्टेनोसिस है। अगर माइटल एरिया पे मर्मर आ रहा है और रेडिएट कर रहा है टुवर्ड एक्सिला, तो ये आपका माइटल रीगर्ज है। अगर आईवी अब्यूजर की हिस्ट्री है और लेफ्ट स्टेनल गॉर्डन पे मर्मर आ रहा है, तो ये आपका ट्राइकस्पर रीगर्ज है और ये हालोसिस्टोलिक मर्मर होता है। और अगर लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे मर्मर आ रहा है और वो कंटिन्यूअस मशीन लाइक मर्मर है, तो ये आपका पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस का मर्मर होगा। थैंक यू।